फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें और इस घंटी के बटन को दबा दें। इससे ये होगा कि मेरी तमाम लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाया करेंगे। ओके, हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल्ला राजपूत है और एक और वीडियो में मैं एक और अनबॉक्सिंग के साथ हाज़िर हूं। और आज की इस वीडियो में मैं एक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करूंगा जो कि वाटर रिपेलेंट है। जैसा कि आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, आप ये वीडियो देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने रिसेंटली एक वायरलेस कीबोर्ड और माउस की अनबॉक्सिंग की थी, जो कि सस्ता तरीन वायरलेस कीबोर्ड और माउस था और सबसे कम बैटरी कंज्यूम करता था। और इसी तरह आप इसकी मुकम्मल अनबॉक्सिंग और इसके फीचर्स वगैरह देख सकते हैं। और आज एक और कीबोर्ड मैंने मंगवाया है ऑर्डर करके, जो कि दराज.pk पाकिस्तान की एक ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है जो कि आजकल बहुत हिट जा रही है, वहाँ से मैंने मंगवाया है। और इस कीबोर्ड की खास बात ये है कि ये बहुत ही सस्ता है और वाटर रिपेलेंट कीबोर्ड है। ये स्पेशल सिर्फ मैंने आपके लिए एक वीडियो, आपको गाइड करने के लिए और आपके लिए वीडियो बनाने के लिए कीबोर्ड मंगवाया है। वैसे तो मेरे पास कीबोर्ड का ढेर लग चुका है इस वक्त। आपको मैं ये दिखाऊंगा, ये देखिएगा, ये देखिए, ये कीबोर्ड आया है LMK200। ये देखें, ये इसका मॉडल नंबर है, ठीक है। ये मेरा नाम वगैरह, एड्रेस वगैरह जो होता है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये इसकी प्राइस लिखी है, डिलीवरी चार्जेस में इंक्लूड है। 397 का कीबोर्ड आया है डिलीवरी चार्जेस मिला के मुझे। तो आए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको इसके फीचर्स बताऊंगा और इसकी क्वालिटीज़ क्या है, इसकी क्या खासियत है और इसका क्या ड्रॉबैक है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलें देखते हैं इसकी अनबॉक्सिंग करके। चलें फिर सबसे पहले हम इसको यहाँ से ऐसे काट लेते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ से बड़ी टेपों का भंडार लगा हुआ है यहाँ पे बॉक्स में। चले देखते हैं, ये ले, चलो थोड़ा सा फट गया, कोई बात नहीं। ये देखें, अब मैं मुकम्मल इसको फाने लगता तो मैं सोचा कि एक साइड से एक क्यों ना इसको कट करके मैं आपको दिखा दूँ। चलो यार, निकल भी आओ। ये देखें, ये कीबोर्ड है। इसकी एक ख़ास बात ये है कि ये वाटर रिपेलेंट है, लेकिन एक छोटा सा ड्रॉबैक ये है कि ये एक वायरलेस नहीं है। ये इसकी तार है, ये देखें, यहाँ से इसको काट लेते हैं, ठीक है। यहाँ से भी इसको काट लेते हैं, ठीक है। और यहाँ से भी इसको हम काट लेते हैं। ये देखिएगा, इस पे आपका पानी गिर जाए या कोई भी आप मशरूबात गिर जाए तो ये इसको डिफेंड कर सकता है। और इसमें 114 कीज़ हैं और 10 हॉट बटन जिसे बोला जाता है। ये देखें, वॉल्यूम के और ये देखें शॉर्टकट की, जो कि इजाफी कीज़ हैं इसमें लगाई गई हैं। अगर आपको मैं दिखा सकूं, इसकी बैक से दिखाता हूं। ये देखें, ये देखिएगा, ये इसमें सुराख है, इसी तरह ये भी सुराख है। कुछ तो यहाँ पे पेच वगैरह लगे हैं, स्क्रूज लगे हैं। तो ये देखें, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिएगा, ये अगर आपको नज़र आ रहा हो ब्लैक है, इस वजह से हल्का हल्का नजर आ रहा है, वो सुराख है इसके अंदर। अगर पानी गिरता है इसमें तो इसी रास्ते से ये नीचे बैक में निकल आता है और ये कीबोर्ड को कुछ इफेक्ट नहीं देता। इसका मैं आपको अमली मुजाहरा भी करा के दिखा देता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं इसको लैपटॉप में लगा के चेक करूँगा, ठीक है। इसका ड्रॉबैक ये है कि इसकी तार कुछ इतनी ख़ास लंबी नहीं है, लेकिन गुजारा करेगी। इसको मैं अपने लैपटॉप में लगा लेता हूँ। ये देखिएगा, ये मेरा लैपटॉप है, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे पिन लगा लेता हूँ, ये देखिएगा, ये लग चुका है। और इसकी ये देखें कीज भी ऑन हो चुकी है। और मैं यहाँ पे जो भी लिखना है इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ।
ये देखें यहाँ पे इनकी ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। ठीक है, अब इसको मैं आपको तजर्बा करके दिखाता हूँ कि इसको यहाँ से लगा रहने देता हूँ। ये देखिएगा, ये देखें यहाँ पे मैं एक ट्रे रख देता हूँ ताकि पानी जो है नीचे ना गिरे। ये देखिए, खुदा ना खास्ता अगर आप काम कर रहे हैं तो किसी वजह से पानी वगैरह गिर जाता है इस पे, तो इतनी कोई परेशानी कोई बात नहीं होगी। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह की मैं बहुत सारी अनबॉक्सिंग की वीडियोस लेता रहता हूँ आपके लिए। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप नीचे सब्सक्राइबर के बटन पे क्लिक करें और साथ घंटी के बटन को भी दबा दें। ठीक है, ये देखिएगा, ये देखें अगर खुदा ना खास्ता ये पानी गिर जाता है, ये देखें ये मैंने ऊपर गिराया। ठीक है, ये देखें पानी गिर गया, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। कोई बोतल गिर गया, कोक, स्प्राइट, कुछ भी, ये वाटर रिपेलेंट है। यानी कि ये इसका मकसद नहीं है कि फुल वाटर प्रूफ नहीं है। इसका मकसद ये नहीं है कि आप इसको किसी स्विमिंग पूल के अंदर जाके चलाने लग पड़े। ये इतना भी वाटर प्रूफ नहीं है, ये वाटर रिपेलेंट जरूर है। ये देखिएगा, इसी तरह ये भी इसकी कीज है, यहाँ से भी ये देखो, यहाँ पे अगर पानी चल जाए तो पानी इस पर ठहरता नहीं है। ये देखें प्लास्टिक मटेरियल ही इसका कुछ ऐसा है। ये देखें, इसको हम वहाँ पर ऐसे कर देते हैं और इसको हम इसको मैं लैपटॉप में भी आपको इसको यूज़ करके दिखाऊंगा कि आया कि ये चल रहा है कि नहीं। तो इसको मैं ज़रा थोड़ा साइड पे कर देता हूँ और इसको यहाँ पे रख देते हैं। ये देखें जी, देखें अब मैं यहाँ पे लिखूँगा जैसा कि आप देख सकते हैं। और नंबर, ये नंबर लोग दबाया, मुकम्मल काम कर रहा है। ये इसकी ख़ास बात है। और इसके जो बटन है वो भी बहुत स्मूथ है और टाइपिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कीबोर्ड है। आप इसको बाय कर सकते हैं, अपनी करीबी मार्केट से बाय कर सकते हैं। इसका लर्नर इसका नाम है और इसका मॉडल है LMK200। आप इसको करीबी मार्केट से, कंप्यूटर स्टोर से या किसी ऑनलाइन वेबसाइट से, या फिर आप इसको Trust.pk से, जहाँ से मैंने मंगवाई है, आप वहाँ से इसको बाय कर सकते हैं। इसकी कीमत भी बहुत कम है, आप देख सकते हैं 397, वो भी डिलीवरी चार्जेस मिला के। तो ये था आज का अनबॉक्सिंग का ट्यूटोरियल। मुझे दुआ में याद रखिएगा और अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।